अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम बैक टू आयशा व्लॉग्स। उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे, अपना अपने प्यारों का बहुत ख्याल रख रहे होंगे। तो जी, आज हम आए एक और नए एक्साइटिंग ब्लॉग के साथ। आज हम आपको बनाना सिखाएंगे मार्बल केक। सो स्टे ट्यून्ड, लेट्स सी द इंग्रेडिएंट्स फर्स्ट क्विकली and then we'll show you how to create a very unique marble cake recipe from scratch. So stay tuned till the end to see the end process. अब हम बढ़ते हैं अपने इंग्रेडिएंट्स की तरफ। सो इंग्रेडिएंट्स में सबसे पहले हमें चाहिए 2 cups of मैदा, which is all purpose flour. Then we also have we'll use around half teaspoon of vanilla essence, and we'll have 4 eggs, 4 अंडे। फिर हमें चाहिए 3/4 cup of sugar, 3/4 cup of basically this is refined sugar. आपके पास अगर ग्रैनुलेटेड हो तो आप उसको पीस लें। उसके बाद हमें चाहिए तकरीबन 1/2 tablespoons of baking powder. Then we have 3 to 4 tablespoons of cocoa powder, and then we have yogurt, which is also 3 to 4 tablespoons. और 1 cup हमें चाहिए oil. Any cooking oil you can use, or you can also use butter, melted butter, if जो कि रूम टेम्परेचर पे हो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। इट्स अप टू यू। और देन वी हैव greased our tray. So yep, we are ready. So let's combine all the ingredients and put it in the oven. So oven को अभी अब मैंने ऑन कर दिया प्री हीट होने के लिए तकरीबन 325 डिग्रीज पे। So we'll let it to preheat जब तक हम अपनी इंग्रेडिएंट्स को कंबाइन करते हैं। जी, तो अब हम बढ़ते हैं अपने प्रोसेस की तरफ। सो सबसे पहले हम डालेंगे इसमें 4 एग्स और उनको अच्छे तरीके से बीट करेंगे। सो ये डाल दिए हमने अपने एग्स, 4 अदद अंडे। सो इनको हम बीट करते हैं अच्छे तरीके से। तकरीबन मैंने 3 to 4 मिनट्स के लिए इनको बीट किया था। 2 to 3 मिनट्स आई वुड से, या 2 to 3 मिनट्स के लिए बीट किया। उसके बाद हम इसमें डालेंगे शुगर। सो शुगर डाल के उसको भी अंडों के साथ कंबाइन करेंगे, और फिर उसके बाद हम बाकी के सारे इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। सो अभी हमने डाली है शुगर। अब हम इसको जो है एग्स के साथ पहले स्लो उस पे स्पीड पे कंबाइन करेंगे ताकि शुगर उड़ के बाहर ना आ जाए। और ये अब हम इसमें डालेंगे बेकिंग पाउडर। सो बेकिंग पाउडर मैंने चलती मशीन में डाला है और आप देख रहे हैं कि उसका इलाज क्या हुआ है। So yeah, you should stop the machine and then put anything if you want, ताकि वो इससे उड़े नहीं। So yeah, इसके बाद हम इसमें डालेंगे योगर्ट। So ये था हमारा 3 to 4 tablespoons of योगर्ट, वो जाएगा इसमें। और साथ ही हम इसमें डालेंगे मैदा। So ये हमारा मैदा है। और मैदे के बाद हम इसमें डालेंगे अपने बेसिकली ऑयल। सो इस पॉइंट पे अगर आप बटर यूज़ कर रहे हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं। मेरा रूम टेम्परेचर पे नहीं था इसलिए मैंने उसको यूज़ नहीं किया। और साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ वनीला एसेंस। ये ऑप्शनल है, आप नहीं डालना चाहते तो बेशक मत डालें। सो अब चूंकि मैंने इसमें मैदा डाला है, सो मैं इसको थोड़ी स्लो स्पीड पे पहले कंबाइन करूँगी ताकि मैदा उड़े नहीं। सो या अब मैदा अच्छे से हम इसको कंबाइन करेंगे। बिल्कुल फाइन सा पेस्ट हमें चाहिए। सो उसके लिए तकरीबन 3 to 4 मिनट्स हमने मशीन को चलाया। सो या सो मैंने बना के देखा, सो थोड़ा सा मुझे थिक लग रहा था, उसके लिए अब मैं इसमें थोड़ा सा मिल्क डालूंगी। तकरीबन 2 to 3 टेबल स्पून मिल्क गया है इसमें, ताकि बहुत रनी भी नहीं चाहिए हमें, लेकिन कंसिस्टेंसी इसकी इतनी हो कि थोड़ा मतलब इजी पोरिंग हो। उस मकसद के लिए हमने बेसिकली इसमें मिल्क डाला है। सो अब मिल्क डालने के बाद हम इसको 2 पोर्शंस में डिवाइड करेंगे। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने योगर्ट जो यूज़ किया है, आप उसकी जगह मिल्क भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास योगर्ट मौजूद ना हो। लेकिन योगर्ट से स्पंज जो है ना केक का, दैट बिकम्स वेरी वेरी सॉफ्ट। सो आई ऑलवेज यूज योगर्ट। आई मोस्टली मेक आलमंड केक्स।
सो उसमें भी मैं योगर्ट डालती हूँ और इस केक में भी मैंने मतलब कोई भी स्पंज केक आपने बनाना है उसमें आप योगर्ट का इस्तेमाल करें तो वो आपका केक बहुत सॉफ्ट रहेगा। तकरीबन आप उसको एक हफ्ते तक आराम से यूज़ कर सकते हैं। सो यू डोंट हैव टू वरी अबाउट इट कि वो केक हार्ड हो जाएगा या कुछ भी, बहुत सॉफ्ट रहता है केक। सो या ये आपने देखा कि जी मैंने 2 पोर्शंस में उसको डिवाइड किया एंड देन आई एडेड कोको पाउडर इन हाफ पोर्शन और हाफ पोर्शन हमने वैसे ही रहने दिया अपना जस्ट वनीला फ्लेवर का केक। सो या अब हम एक एक करके इसकी लेयरिंग करेंगे। सो आप सबसे पहले एक 2 स्पून्स ले लेने एक ही साइज के। सो एक स्पून से पहले मैंने नॉर्मल केक का बैटर डाला है, फिर उसके बाद मैंने कोको पाउडर वाला बैटर डाला है। इसी तरह हम लेयरिंग करते जाएंगे वन बाय वन और ये बेसिकली मार्बल थीम इसकी बनती जाएगी। या आप देख सकते हैं मैंने इसको फास्ट फॉरवर्ड कर दिया और जल्दी जल्दी आपने ये स्टेप करना है ताकि जितनी जल्दी हो हम इस बैटर को ओवन में रख सकें, क्योंकि जितना ये बैटर बाहर रहेगा उतना ये जो है ना अच्छा फूलेगा नहीं केक आपका। सो इट्स बेटर कि आप जितनी जल्दी इसको डन करके तो ओवन में डाल दें। सो या आप देख सकते हैं कि जी हम इसकी लेयरिंग कर रहे हैं। सो बेसिकली मार्बल केक बहुत अच्छा बन के तैयार होता है, बहुत जो है ना यूनिक सा लगता है, एक बड़ा प्रोफेशनल किस्म का टच आता है। लेकिन आप देख ही सकते हैं उसके लिए हमने कोई इतनी खास किस्म की मेहनत नहीं की है, लेकिन एंड रिजल्ट जो है वो बड़ा प्रोफेशनल किस्म का आता है। सो या स्टे ट्यून्ड फॉर दैट और ज़रूर आप देखिएगा अपना एंड रिजल्ट इसका कैसे होता है और ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सो ये उसमें आप और भी टच कर सकते हैं या आप ना भी करें तो भी चलेगा, लेकिन आप ये करके तो इसका बड़ा अच्छा जो है ना, मेरा अभी चूंकि एक साइड पे हो गया था जो मैंने शुरू में ध्यान नहीं किया, लेकिन इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम इससे बेहतर बना के दिखाऊंगी आपको। तो या आयत को ज़रा भूख लगी हुई थी, तो मैंने सोचा उसके लिए मैं अलग से मफ़िन्स भी बना दूं, क्योंकि मफ़िन्स का बेकिंग टाइम कम होता है एज़ कम्पेयर टू केक। सो ये हमने मफ़िन की जो है ना कप्स में बैटर डाल दिया। सो 3 से 4 मफ़िन मैंने बनाए थे। सो ये थी हमारी आज की रेसिपी, उम्मीद है आप लोगों को पसंद आई होगी। ये देखिए जी हमारे मफ़िन्स बन के रेडी हो गए हैं और बिल्कुल रेडी थे, और ये हमारा केक बन के रेडी हो गया। तो एज यू कैन सी कि एंड रिजल्ट वाकई बहुत अच्छा आया है। और एक चीज़ मैंने और नोटिस की है कि जब हम बैटर में योगर्ट डालते हैं तो हमारा केक ऊपर से बहुत ज़्यादा फटता नहीं है। तो वो भी चीज़ एक बहुत अच्छी है। ये जो छुरी के निशान नज़र आ रहे हैं तो मैंने खैर काट के देखा था, इस वजह से है। सो अब हम चलते हैं आयत के साथ इस केक को कट करते हैं और एंजॉय करते हैं अपना। बर्थडे मामा, हैप्पी birthday, Ayat. हैप्पी बर्थडे मामा, हैप्पी बर्थडे आयत। Bas. Thank you very much. I will like the bird. We're ready. You like your cake? Yes. You love Mama? Yes. Yes. So you are happy now Yes. that I made your cake? Yes. Okay, you can take it now. It's my turn. आपकी खुशी है? मेरा बर्थडे। आप खुश हैं? हाँ। जी बोलते हैं। जी मम्मा। Wow, I like it. Okay, go. जी, तो आपने देखा कि आयत की फरमाइश तो पूरी हो गई और वो तो बहुत खुश है और मैं भी बहुत खुश हूँ, क्योंकि इस केक का जो डिज़ाइन बन के आया है बहुत ही खूबसूरत बना है, जैसे कि आप देख सकते हैं। सो उम्मीद है आप लोगों को आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। अपना अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे और मेरी बेटी को अपनी दुआ में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।